एक और ट्राइपॉड नहीं काट सकता। चला डालो प्याज में हल्का। मिल जाए ना। प्याज बढ़िया पक चुका है, अब ऐड कर देते हैं चिकन को। खाने में मतलब लग रहा है, पता नहीं यार, इधर ना कोई आवाज़ कर रहे हैं, पता नहीं क्या है, कुछ जानवर आया है कि क्या पता नहीं। तो टेंट लग के तैयार हो चुका है। अब इसमें कारपेट बिछा देता हूँ, उसके बाद फिर अपना प्याज वाज जल्दी से कटिंग करके सब्ज़ी बनाना स्टार्ट कर दूँगा, क्योंकि लेट हो चुका हूँ मैं। 8:30 बज गया मेरे को यहाँ पहुँचते, टेंट लगाते अभी 9 बजने वाला है, तो इस वजह से थोड़ा जल्दी मेरे को करना पड़ेगा। चाकू, प्लेट का मसाला बॉक्स, फिर ये एक और ट्राइपॉड, टेबल को क्या है ना रखना पड़ जाता है इसमें, क्योंकि बैग को फाड़ सकता है। अगर ऐसे खुला में रखेंगे ना तो बैग पक्का फटेगा ही फटेगा, इस वजह से इसका कार्टून है उसी में रखते हैं। जल्दी से सेटअप करते हैं और बनाते हैं, क्योंकि काफ़ी लेट हो चुके हैं और रात भी कई बहुत ज़्यादा हो चुका है। लंबा लंबा नहीं काट सकता। चला डालो प्याज में। चम्मच कहाँ पास है, चम्मच निकाल के दिया ना। चला डाला कुछ ही हल्का। चम्मच निकाल लो। तेल कम होगा, ठीक है। प्याज जल्दी डाल दिया, लहसुन देखे अच्छा से नहीं पकी, तो घर चल डालते हल्का से हो लहसुन जन फूटे कह के बॉक्स में तो कुछ ये देते है बाहर निकालो थे। कहाँ तक जा रहे हैं?
ढक्कन वाला बॉक्स कहाँ गया? टेकल चाहिए हो। टेकल चाहिए। कर रहा हूँ तो नहीं तो फिर तो हल्का से चिकन को धो लेते हैं, क्योंकि साफ ही रहता है, बट एक बार और धो के फ्रेश कर देते हैं इसको। बहुत ज़्यादा है यार। पॉलीथीन को लास्ट में हम लोग उठा लेंगे। हल्का सॉस कर लेता हूँ, उसके बाद फिर एक दिन और ऐसे ही वीडियो बनाने के लिए गए थे। जिस दिन का वीडियो मतलब शूट नहीं हो पाया, तो उस दिन भी मतलब इतना ही मटन था, चिकन मतलब। और उस दिन का सिर्फ इसी में बनाए थे ना, तो ये ठीक से मतलब पूरा आया नहीं। मतलब बनने के लिए ठीक ही बना था, लेकिन किसी को पसंद नहीं आया और उस दिन बहुत कचर हुआ था। तो आज थोड़ा स्पेशल बनाएंगे, क्योंकि बड़ा कढ़ाई लेके आए हैं आज। तो आज इसको मस्त वॉश करके फिर चढ़ाते हैं। इसमें निकाल लेते हैं आधे पीस को, तब आ जाएगा। ब्राउन होने को करना है। मिल जाए ना। तो प्याज बढ़िया पक चुका है, अब ऐड कर देते हैं चिकन को। ऐसे भी कढ़ाई थोड़ा छोटा लग तो रहा है, बट चलो कोई नहीं, बन जाएगा। थोड़ा बड़ा ही है उससे, क्योंकि वो बर्तन ना ज़्यादा नहीं, 1-2 जने आदमी के लिए ठीक रहता है। और उसमें भी ज़्यादा मतलब कर नहीं सकते ज़्यादा, क्योंकि आएगा ना तो दिक्कत होगा। कुछ चीज़ पकड़ लो। हल्का ना नमक ऐड कर देता हूँ ताकि जल्दी पके, ताकि थोड़ा टाइम लगे इसमें। हल्का नमक कर देता हूँ ना, तो इससे क्या है, हल्का सा पानी आएगा ना, तो पकना भी चालू हो जाएगा जल्दी से। बनेगा तो मस्त, बट थोड़ा ना लेट भी हो सकता है। अकेले आओगे यार तो बढ़िया रहता है मालूम, क्योंकि किसी को लेके आए रहोगे ना, तो उसको क्या है, उसका भी थोड़ा दिक्कत रहता है, क्योंकि सब लोग को क्या है, आदत हुआ नहीं रहता कैंपिंग है ना। उन लोग को डर लगता है। जैसे मैं पिछले ही वीडियो में ही बता रहा था, बात किया था शायद, वो क्लिप मेरे को नहीं, शायद मैं नहीं डाला हूँ उसमें लग रहा है वीडियोस में। तो क्या है ना, दूसरा कोई आया रहता है ना, तो जल्दी जल्दी बनाने का मतलब मन करता है, क्योंकि उन लोग को डर लग रहता है। बाहर में मत जैसे बैठे रहते हैं, और अंदर में जाओगे यार तो गर्मी बहुत ज़्यादा लगता है। तो इस वजह से बाहर में ही बनाना सेफ लगता है, क्योंकि अंदर में बहुत ज़्यादा गर्मी रहता है, क्योंकि गैस का फ्लो बहुत ज़्यादा है। तो अब क्या है ना, वो दोस्त अभी साइड में थोड़ा सा घूमने गया है कि अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ करके, क्योंकि ज़्यादा टाइम होगा तो उसको भी डर लगेगा। तो इस वजह से मैं जल्दी से बना के रेडी करता हूँ।
और अकेले आओगे ना तो ये रहता है कि अपना जल्दी करने का मतलब वो नहीं रहता, आराम से बनाओ, आराम से मतलब खाओ। और दूसरे कोई आते हैं ना तो जल्दी बना यार, जल्दी कर, ये कर वो कर बोलते हैं ना, तो इस वजह से थोड़ा और जल्दी जल्दी करना पड़ता है। धनिया पाउडर ठीक है, अब ठीक है, तो जितना डाल दे कोई फर्क नहीं है। टिक्का टिक्का है मसाला, गरम मसाला ठीक, हल्दी ठीक, मिर्च, रेड चिल्ली, रेड चिल्ली नमक नहीं, रेड चिल्ली, और क्या है, लहसुन पेस्ट भी डाल देते हैं। लहसुन पेस्ट को पहले डालना था, चलो ना कोई नहीं। चलो मारो, कितने फूल काफी कम हो गया लग रहा है। अरे गैस खत्म, एक और कैन निकालो। अच्छे टाइम में मतलब गैस खत्म हो गया। जस्ट डाले हैं उसके बाद खत्म। गरम जल्दी डाल दो, गरम तो फिर मत पाता कढ़ाई नीचे उतारना है, पूरा गर्म हो जाएगा फिर। गर्म हो गया, बन नहीं रहा है, चूल्हा भी तो गर्म हो गया है। ठीक, माचिस करे अच्छे से आ रहा है। रुका रुका हो रहा है लीकेज, चलो डाला। हल्का गैस लीकेज हो रहा है लग रहा है। अच्छा टाइम में मतलब ये धोखा दे दिया, इसमें था बहुत सारा था, बट आज क्या है ना चिकन बन रही, इस वजह से थोड़ा ज़्यादा गैस यूज हो गया। तो ये एक कैन और एक कैन और ख़त्म हो चुका है, अब टोटल 3 कैन रह गया। बट कोई नहीं, अपना काम हो जाएगा आज का। गैस बड़ा है, मस्त पकने देते हैं आराम से। पूरा सब मटेरियल डाल गया, नमक मस्त लगा, नहीं लगा है भाई। हल्का पानी डालें, पानी हल्का पकड़े और ये कैन पूरा फुल है, लेकिन पता नहीं बंद हो जा रहा है अचानक से। थोड़ा सेटअप भी ठीक से बना नहीं पाए हैं। टेबल में दिन भर हिल रहा था गाइस, इस वजह से हम लोग नीचे में बनाना पड़ जा रहा है। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, आप देख ही रहे हो। इधर से बार बार मतलब गैस लीक हो रहा है ना, ठीक से मतलब बन नहीं रहे।
तो इस वजह से नीचे में डाले हैं। देखते हैं क्या होता है। पता नहीं यार, इधर ना बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहे हैं और हाथी हाथी बोल रहे हैं। पता नहीं, क्योंकि हाथी अगर आया होगा ना तो बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली बात है। क्योंकि यार मतलब जंगल में रहना, और भालू वालू से कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि टेंट में घुस जाओ तो उतना मतलब आस पास भी आ जाएंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन हाथी एक ऐसा चीज़ है यार कि मतलब हाथी अगर आया ना, हम लोग के इधर रोपा लगना चालू हो गया है। अगर हाथी आया होगा ना तो फिर दिक्कत बहुत बड़ी वाला है। तो शायद में मेरे को नाइट यहाँ ना रुकना बेकार है, क्योंकि यहाँ से आवाज़ आ रहा था लोगों का, मतलब हाथी हाथी करके। पता नहीं यार वो लोग कैसे थे, मतलब कि मतलब पी खा के कोई मतलब मजाक कर रहा था कि क्या, क्योंकि यहाँ टार्च वाच था हम लोग का, तो शायद में कुछ मतलब दिक्कत भी हो गया होगा। लेकिन यहाँ नाइट में रुकना ना दिक्कत है। अभी तक खाना खाया नहीं हूँ मैं। अभी एक जने दोस्त जो लेके आए थे ना, वो शायद में मतलब बोल रहा है कि फैमिली को कुछ दिक्कत आ गया, फ़ोन आ गया था उसका, तो चला गया है। मतलब उसका गाड़ी मतलब जंगल से मतलब बाहर खड़े किए थे, तो वहाँ मतलब वो बोल रहा है कि मेरे को जाना पड़ेगा, फैमिली को कुछ दिक्कत आ गया है बोला। तो अब अकेले ही मैं शूट कर रहा हूँ बाकी टाइम का, बट देखता हूँ मैं अब आगे का क्या है। शायद मैं आप लोग को आवाज़ सुनाई दिया होगा या फिर क्या है, पता नहीं यार, मेरे को भी उतना मतलब कंफर्म नहीं हो रहा है। क्योंकि देखो आँख के सामने देखोगे तब पता रहता है, मालूम। अब क्या हो गया ना यार, मतलब अगला आदमी चला गया है, दोस्त जो आया था, तो मतलब यहाँ पे मतलब थोड़ा मतलब लेट भी हो चुके हैं। इस वजह से ना थोड़ा लेट हो चुके थे, इस वजह से थोड़ा सा मतलब वो हो गया कि यार मतलब कैसे क्या करें। उनके घर के फ़ोन भी आ गया, तो इस वजह से अभी अकेले हो चुका हूँ। तो टेंट उंट अब क्या करूँ, रुकूँ या ना रुकूँ, कोई समझ में नहीं आ रहा है, मालूम। ना मेरे लिए इनफ हो जाएगा। मस्त गरम गरम है, एक नंबर है, एक नंबर खाना बना हुआ है। मैंने थोड़ा सा गरम करके रखे हैं, बट मेरे को लग रहा है मैं रुक जाऊँ यहाँ पे, बट थोड़ा सा शोर हुआ है ना हाथी हाथी का, थोड़ा अजीब लग रहा है। क्योंकि अपन उस एरिया में है जहाँ से हाथी हाथी गुजरते हैं। अपन लोग सोच रहे कि तो हम लोग को शूट हो, बट हम लोग थोड़े से ऊपर जंगल में थे। हम लोग को ना खेत साइड में होना चाहिए था। अब पता नहीं थे या नहीं थे, तब पता चलता कि जब अपने कैमरे में शूट होता। उधर क्या है ना, किसान लोग चिल्ला रहे थे कि हाथी हाथी करके। यार कभी ना आप लोग शूट करके दिखाऊंगा। आप अभी क्या है ना, बिना कैमरे में शूट हुए बिना आपको लगेगा नहीं कि है कि नहीं है, बट कभी कभी यार ना हो जाएगा तब मैं शूट करके दिखाऊंगा। अभी जैसे ना खाना खा रहा हूँ मैं, तो अभी क्या है ना, जल्दी जल्दी खाना पड़ जा रहा है। क्योंकि अगर आगे आस पास में ना तो टेंट छोड़ के भागेंगे अपन। क्योंकि भाई ना किसी भी जानवर से बच सकते हैं, हाथी से नहीं बच सकते भाई। इतना हर कोई कैंपर मतलब मानेगा यार, हर कोई कैंपर मानेगा, हाथी से नहीं बच सकते। मतलब मस्त खाता हूँ मैं, उस बाद भी दिखाता हूँ। आधा एक घंटा ना रुकूंगा, आपको अब इधर आसपास का दिखाऊंगा मैं। उस बाद शायद रात को मैं पूरा ना रुकूँ यहाँ पे। अब आप लोग को दिखा रहा हूँ अपना पूरा चिकन बन गया है। तो इसके बाद फिर खाना वाना खा के ना आपको मैं थोड़ा सा मुआवना दिखाऊंगा अपने जंगल का, इधर का।
भाई छत्तीसगढ़ मतलब समझ जाइए कि किस हिसाब से होगा। छत्तीसगढ़ का जंगल मतलब किस हिसाब से होगा आप समझ जाइए। ठीक, पता नहीं यार, इधर ना कोई आवाज़ कर रहे हैं, पता नहीं क्या है, कुछ जानवर आया है कि क्या पता नहीं। इधर दूसरा गांव पड़ता है ना, उसके साइड में जो जंगल है ना उसमें हम लोग बैठे हैं, तो पता नहीं इधर से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। अब पता नहीं आप लोग को सुनाई दे रहा है कि नहीं। फिर से आवाज़ आया है तो पता यार, मतलब थोड़ा सा अब डर लगने लग गया मेरे को भी, क्योंकि इधर ना लोगों का बहुत आवाज़ आ रहा है।